जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाँ बाबा, हाँ बिंदियान का मुझे शादी है, मुझे बिंदियान का बाबू का भी। तुझी शादी है? हाँ। बाबा माँ पोछनी पंदी। वाट पर बिंदियान का जल्दी ठाए दे। तो बकर ठाए दी जा बेटी। अरे आऊँ तरजे नो मशहूर है तो क्या केड़ी खबर है? हाँ ना वठन दोस्तों जी। माप पर। केड़ी मापा यार? वाह ही स्पेशल मापा। ओके केड़ी खबर यार? वहाँ ना ठीक है जा चलने का जा। अजा काच की भी। बस तेरी माप थी भाई? हाँ। हाँ तू बोले हाले तो बिंदिया है ना वो तो अर्जेंट मिली ना? बिंदियान का पोजा। अरे ओपन करे यार। अच्छा कपड़ा। बस याद आ मुझे। अच्छा कपड़ा में पो यूं ही खड़ा दो ले। तू छुट्टा नहीं बस तो बिंदिया का पहुंच जा। ठीक है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शादी जब गोरी बड़ी थी आना। शादी जब गो कपड़ा न नमी बदियान का पोको न ना। के डाडी लाई? बदी न नामी बदियान का पो। अरे हाँ याद है दसी बड़ा खाए दो। हाँ बिल्कुल मिनट। उस्ताद रुपया हाँ लव यू बाबा लव यू। तोरा शादी हो गया? हां के जो इतना ढवा गो। अरे बाबा तुझी बापा इतना ढवा सफाई मुझे मुखे पूरा कर पांदो। हाँ ये भाई सुसी काशे का ये सुसी दिया ये मने सुसी आओ तो आए तो जो कसम सा ये जो शादी होगा कसम सा तुझे होगा दे हाथ से लाई दे सिलाई घणी थी नी 500 रुपया घोटा ही 1000 कर दे 1000 कर दे जा यार करे तो जा तो मुझे कोई उठाए वालो 1000 कर दे जा भाई तो 50 रुपया है 500 खनिया खिसे में अच्छी सुसी 50 दियो। बाबा ये क्यों सुसंदो तो ये को क्या सुसियो? हां ये 50 तो क्या आयो? मैं क्या बेटा इंदर से